छोटी डायरी। बारिश की बूंदें पुराने घर के शीशे पर टप टप गिर रहे थे। पुरानी लकड़ी के कमरे की खुशबू हवा में घुल रही थी। काव्या छुट्टी के दिन अपने बचपन के घर आई थी। वो घर जिसमें अब सिर्फ यादें रहती थी। अलमीरा खोलते ही एक छोटी सी डायरी उसके हाथ लगी। हल्का सा डस्ट उड़ाते हुए उसने पहचाना, ये डायरी तो माँ की है। उसका दिल तेज धड़कने लगा, जैसे डायरी के अंदर कोई राज छुपा हो। डायरी का पहला पन्ना खोला, लिखा था काव्या के लिए। एक दिन तो समझेगी कि माँ का प्यार हमेशा चुप रहता है, शोर नहीं करता। काव्या की पलकें भर आई। उसने सोचा माँ को गए हुए तो 5 साल हो गए हैं, पर आज भी उसकी आवाज, उसके हाथ, उसके दांत सब याद है। उसने अगला पन्ना खोला। माँ ने लिखा था, आज काव्या ने पहली बार स्कूल के स्टेज पर डांस किया। उसके पैर थोड़े हिल रहे थे, पर जैसे ही उसने मुझे देखा, उसने अपना हाथ हिलाया। मेरा डर खत्म हो गया। उसकी हर जीत मेरी जीत है। काव्या मुस्कुराई और सोचा, माँ हमेशा सबसे पहले क्लैप करती थी, चाहे उसका परफॉर्मेंस परफेक्ट हो या नहीं। अगला पन्ना खोला। काव्या मुझसे गुस्सा करती है, कभी कहती है, माँ तुम समझती नहीं। पर मुझे पता है एक दिन वो समझेगी कि माँ के बिना घर खाली लगता है। इस लाइन पर काव्या का दिल धड़क गया। उसने डायरी खोला, अपनी आंखों से लगाया और सोचा, माँ घर तो सच में खाली है। मैं चाहे कितनी भी सफल हो जाऊं, पर आपके बिना मैं अधूरी हूँ। डायरी के आखिरी पन्ने और ज्यादा गहरे थे। एक जगह लिखा था, काव्या स्ट्रांग है, पर मैं जानती हूँ कभी कभी वो टूट जाती है और चुप हो जाती है। अगर मैं ना रही तो उसे याद दिलाना, माँ हमेशा उसके अंदर है, उसके आंसुओं में, उसकी मुस्कान में। काव्या डायरी बंद करके खिड़की के पास गई। बाहर बारिश अब तेज हो गई थी। उसने अपने हाथों को जोर से जोड़कर अपनी माँ की तस्वीर को देखा। आंखों से आंसू बह रहे थे, पर उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान थी। उसने धीरे से कहा, माँ तुमने सही कहा था, तुम मेरे अंदर ही हो, और शायद इसीलिए मैं कभी अकेली नहीं हूँ। बारिश की बूंदें जैसे उसके दर्द होने लगी। उस दिन काव्या को समझ आया, प्यार शोर नहीं, खामोशी से जीता है, और माँ का प्यार कभी मर नहीं